विधवा बहू की होली। संभव, उठो ना, देखो मुझे, मुझसे बात करो। ये कहती हुई रजनी अपने पति संभव की लाश को पकड़कर जोर जोर से रोने लगी। तभी गुस्से से सास कात्यायनी उसके बाल नोचने लगी। माँ जी, छोड़ दीजिए मुझे, मेरे पति से अलग मत कीजिए। दूर हट जा मेरे बेटे से, बैरन कहीं की, खा गई मेरे जिगर के टुकड़े को ये मनहूस करमजली। ये कहते हुए कात्यायनी रजनी को मारने लगी। अत्याचार भरा ये मंजर देखकर ससुर सुरेंद्र ने कहा, अरे बस करो कात्यायनी, मार ही डालोगी क्या इस बेचारी को? अरे किस्मत ने तो इसे कम दुख दिया है क्या? देखो, इसे अभी तो इसके हाथों की मेहंदी भी नहीं छूटी थी और मांग का सिंदूर मिट गया। तभी रजनी की नंद चंचल गुस्से से बोली, पिताजी, एक तो इसने इस घर का बेटा छीन लिया और आप अभी भी अपनी विधवा बहू का पक्ष ले रहे हैं। वही तो ननद जी, अरे मैं तो कहती हूँ निकाल फेंकिए इस विधवा को यहाँ से, अब हमारे घर से इसका कोई नाता नहीं। फिर इस घर का एक हिस्सेदार तो कम होगा, बचेगी ये ननद, इसे भी मैं जल्दी से इस घर से निकाल दूंगी। अपनी बड़ी बहू ज्योति की आग लगाऊ बातों में आकर कात्यायनी अपनी विधवा बहू को घर के दहलीज से जोर से धक्का मार देती है। तभी विप्लव उसको बचा लेता है। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे यहाँ से मत निकालिए, मैं आपसे कुछ नहीं मांगूंगी, जैसे कहेंगे वैसे रहूंगी, बस मुझे इस घर आंगन से अलग मत कीजिए, यहाँ मेरे संभव की यादें बसी हैं। रजनी भाभी, मेरे रहते कोई भी आपको इस घर से नहीं निकालेगा। अपने बेटे विप्लव को अपनी विधवा बहू को घर के अंदर लाता देखकर सास, नंद, जिठानी तीनों का मुंह बन जाता है। अब क्या होगा सासू माँ, छोटे देवर जी ने तो देवरानी जी को जाने ही नहीं दिया। तू चिंता मत कर बड़ी बहू, मैं इस विधवा को इस घर में ज्यादा दिन टिकने नहीं दूंगी, इसे तो मैं निकाल के ही रहूंगी। इसी तरह से दिन गुजरते हैं। रजनी की सास, नंद और जेठानी उसे नौकरों की तरह काम करवाती। होली आने को थी। रजनी, अरे ओ रजनी, अरे ओ मरी, अरे ओ मेरी विधवा बहू, जिंदा है कि निपट गई? जी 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 माँ जी, बुलाया? लो माँ, आ गई महारानी। सुन, कुछ दिन बाद होली है, घर की अच्छी तरह साफ सफाई करना, कोई भी कमी रही ना तो तेरी खाल खींच लूंगी, समझी? होली का नाम सुनते ही विधवा रजनी का मन भर आता है। एक वक्त था जब रंगों का त्योहार होली उसका मन पसंद पर्व था, मगर किस्मत ने जैसे उसकी जिंदगी से सारे रंग छीन लिए। उसकी जिंदगी सफेद साड़ी में सिमट कर रह गई। तभी ज्योति इतरा कर बोली, सासू माँ, इस बार ना मैं होली के लिए एकदम चटक रंग की साड़ी लूंगी, मैं तो सतरंगी रंग का सूट लूंगी। ज्योति भाभी, इस बार हम खूब होली खेलेंगे। अरे तो देर किस बात की, आज ही होली का बाजार कर लेते हैं। कात्यायनी बेचारी विधवा बहू को छोड़कर दोनों को होली की शॉपिंग के लिए चली गई। रजनी अकेले ही होली की साफ सफाई कर रही होती है। तभी विप्लव बोलता है, लाइए मैं आपकी मदद करता हूँ। आप रहने दीजिए, मैं कर लूंगी। तभी विप्लव रजनी के उदासी भरे चेहरे पर मुस्कान लाने के लिए बोलता है, रजनी भाभी, मेरे लंबे होने का फायदा उठाइए। बचपन में भैया ने बहुत पैसे खर्च किए हैं मेरे लिए कॉम्प्लेन में। रजनी को खिलखिलाता हंसते देखकर विप्लव बोलता है, रजनी जी, आपको कभी किसी ने कहा है कि आपकी हंसी बहुत प्यारी है? यह सुनकर रजनी हंसते हंसते रो पड़ती है। विप्लव के मन में रजनी बस जाती है। देखते ही देखते होलिका दहन का दिन आ जाता है। माँ, ये देखो, आंगन तो एकदम खाली है, होलिका दहन में जलाएंगे क्या? लकड़ी ही नहीं। हर बार की तरह कात्यायनी अपनी विधवा बहू पर भड़क कर अत्याचार शुरू कर देती है। क्यों री कामचोर, मैंने तुझे कहा था ना कि होली की सारी तैयारी अच्छे से करने को। सासू माँ, इसका ध्यान तो कहीं और है। आपको पता है, ये देवर जी के साथ गुल खिला रही है। नहीं नहीं ज्योति दीदी, भगवान के लिए मुझ पर ऐसा लांछन मत लगाइए। ज्यादा नौटंकी दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। चल जाकर होलिका दहन के लिए लकड़ी इकट्ठी कर और ये चप्पल यहीं छोड़कर जा। तीनों मिलकर रजनी को बहुत सताती हैं। जहां हर ओर सभी होली की खुशियां मना रहे थे, वहीं वो बदकिस्मत विधवा बहू जंगल से लकड़ी काटकर लेकर आती है, जिसमें
उसके नंगे पांव कांटों से भर जाते हैं। तो वहीं विप्लव अपनी जिंदगी के अरमानों को सजाते हुए रजनी के लिए साड़ी खरीदता है। सुनो भाई साहब, ये साड़ी दे देना। जी, ये साड़ी 10,000 की पड़ेगी। हाँ, आप पैक कर दीजिए। विप्लव घर आता है जहां कात्यायनी अपनी बहू बेटी के साथ होलिका दहन करते हुए एक दूसरे के साथ गुलाल खेल रहे थे। अरे कहाँ भाग रही हो मेरी प्यारी ननद, ये लो। देखो तो तुम्हारा चेहरा इन रंग बिरंगी गुलाल में कितना अच्छा लग रहा है। हैप्पी होली। आपको भी हैप्पी वाली होली भाभी, ये लो। सभी को होली के रंगों में रंगा देखकर रजनी दूर खड़ी थी। तभी विप्लव ने कहा, आप यहां दूर क्यों खड़ी हैं? सब होली मना रहे हैं, चलिए ना। विप्लव उसका हाथ खींचकर ले आता है। तभी कात्यायनी गुस्से से झुंझला कर कहती है, विप्लव, तू इस विधवा को यहाँ क्यों लेकर आया है? क्या तू जानता नहीं है तेरे भाई की विधवा है ये? इसे रंग खेलने का हक नहीं। ये सुनकर रजनी डबडबाई आंखों से रोते हुए अंदर चली जाती है। क्यों भगवान, क्यों? आखिर क्यों तूने मेरी जिंदगी बेरंग कर दी? क्यों मेरी जिंदगी सफेद रंग में सिमट कर रह गई? क्यों मेरी मांग का सिंदूर मिट गया? रंगों पर से मेरा हक छीन गया। खुद ही अपने मन का दुख बांटते हुए रजनी से सिसक सिसक कर बहुत रोती है। वहीं दरवाजे पर खड़ा विप्लव सब सुनता है। होली का दिन भी आ जाता है। सवेरे से ही चारों तरफ होली की उमंग और होड़ मची होती है। वहीं ज्योति और चंचल एक दूसरे को मल मल कर गुलाल और रंग लगा रहे होते हैं। बलम पिचकारी जो तूने मुझे मारी के सीधी सादी छोरी शराबी हो गई। जीन्स पहन के जो तूने मारा ठुमका तो लट्टू पड़ोसन की भाभी हो गई। लेट्स प्ले होली भाभी। दोनों जानबूझकर रजनी का काम बढ़ाने के लिए घर के अंदर ही छपाक छपक कर होली खेलने लगते हैं। तभी कात्यायनी उस पर फिसल जाती है। उई मैया, हे राम, मैं मर गई, मेरी कमर, हो। इतने के बाद भी दोनों अपने में ही मगन थी। होली खेलने में वो मगन थी। वहीं रजनी दौड़ी दौड़ी आकर चिंता जताते हुए कहती है, माँ जी, आप ठीक तो है? अरे खाक ठीक हूँ, पोछा लगा यहाँ। रजनी पोछा लगाती ही है कि तभी कात्यायनी बड़ी बेरहमी से उसका हाथ कुचल देती है। माँ जी छोड़ दीजिए, दर्द हो रहा है। दर्द हो रहा है तो सह। ध्यान किधर था तेरा? तेरी वजह से मैं गिरी। इसे मेरी तरफ से होली का तोहफा समझ। ये होली तुझ विधवा को याद रहनी चाहिए। अब जाकर होली के पकवान बना। ये लो ज्योति बहू, तुम्हारा शगुन। आज होली है तो तुम्हें लाल रंग की साड़ी पहनना और 16 श्रृंगार करना। जी माँ जी। रजनी अपनी जख्मी हाथ लिए होली के पकवान बनाने में लग जाती है। तभी विप्लव गुलाल से भरी थाल और साड़ी लिए उसके पास आता है और उसके माथे पर गुलाल लगाकर बोला, हैप्पी होली रजनी। चेहरे पर रंग लगा देखकर रजनी सहम कर बोली, ये आपने क्या किया? मैं विधवा हूं, मुझे होली खेलने का कोई हक नहीं। अच्छा, ये देखो, मैं तुम्हारे लिए साड़ी लेकर आया हूँ और ये रंग बिरंगी चूड़ियां भी तुम्हारे हाथों पर बहुत अच्छी लगेंगी और ये बिंदी भी। बस कीजिए, आप मेरी बातों को नजरअंदाज क्यों कर रहे हैं? इन रंगों से मेरा कोई वास्ता नहीं, कोई वास्ता नहीं। ये कहते हुए रजनी बहुत रोती है। मैं जानता हूं रजनी, तुम अंदर ही अंदर अपनी खुशियों को दबा रही हो। एक वक्त में तुम्हें रंगों से कितना लगाव था। मैं तुम्हारी जिंदगी में ये रंग भरना चाहता हूं। ये सुनकर रजनी की बेरंग जिंदगी में फिर से उसे रंगीन हो जाने के सपने सजने लगते हैं। तभी दरवाजे पर खड़ी कात्यायनी गुस्से से बोलती है, वाह मेरी विधवा बहू, शर्म नहीं आती अपने देवर के साथ गुल खिलाते हुए? तुझे होली खेलने की इतनी भी क्या खुमारी चढ़ी थी? तेरी तो आज खैर नहीं। कात्यायनी जैसे ही अपनी विधवा बहू को मारने बढ़ती है, सुरेंद्र गुस्से से गरजते हुए बोलता है, अरे बस कात्यायनी, बहुत हो गया। अब कोई भी रजनी को उसकी जिंदगी जीने से नहीं रोकेगा। वो इंसान है, अरे कब तक कुरीति निभाती रहेगी? भगवान ने हमें भी एक बेटी दी है। भगवान न करे कल को अगर वो विधवा हो जाए तो क्या देख पाओगी सारी जिंदगी उसको सफेद रंग में? यह सुनकर कात्यायनी अपनी विधवा को एक टक निहारती है। उसकी आंखों से आंसू गिरने लगते हैं, जिसके बाद विप्लव और रजनी की शादी हो जाती है। रजनी की जिंदगी से जा चुके रंग फिर से लौट आते हैं।
होली का त्योहार उस विधवा बहू की जिंदगी में खुशियों के रंग भर जाते हैं।